नमस्कार साथियों, आपका बेसिक ऑलराउंडर अनएम्प्लॉयड में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको एयर इंडिया के जम्मू से लेह की ओर जाने वाली फ़्लाइट की कुछ विजुअल्स दिखा रहा हूँ। ये अभी फ़्लाइट जम्मू से गुजर रही है। ये जो जम्मू वाला तवी वाला ब्रिज सामने नीचे दिख रहा है। मौसम बहुत ख़राब है। नीचे छोटे छोटे फ्लैट घर सब कुछ दिख रहा है। अभी हम बादलों के ऊपर से गुजर रहे हैं। सफ़ेद सफ़ेद चादर बिछी हुई है, ये पूरे बादल है। नीचे कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। और अब आपको मैं अंदर का सफ़र कुछ दिखाता हूँ। सभी लोग अपने मस्त होकर बैठे हुए हैं। एक दो बच्चा जहाँ पे शोर डाल रहा है थोड़ा थोड़ा, वो शायद डर रहा है थोड़ा थोड़ा। अंतर्देशीय और अंतर्राष्ट्रीय हवाई संपर्क उपलब्ध है। एयर इंडिया स्वच्छ भारत अभियान बिल्कुल में ऐसे शामिल तैरते होने तैरते जा रहा है ऊपर के से, लिए हम आपका सहयोग चाहते हैं। बादलों का आपसे पूरा झुंड। अनुरोध है कि शिष्टता के नाते इस्तेमाल करने के बाद अपने चेहरे धीरे धीरे साफ सुथरा ये मैं कुछ जूम करके दिखाता हूँ। हमें बिल्कुल इंजन के ऊपर वाली सीट मिली हुई है। ये बिल्कुल बादल ही बादल नज़र आ रहे हैं। नीचे कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। ऊपर का नज़ारा बहुत ही मन को छू लेने वाला है। बादलों की शेप देखो किस प्रकार की है। ऐसा लगता है कोई मूर्तियाँ, मतलब कोई आकृति बनी हुई है, मूर्ति बनी हुई है, कोई कुछ बना हुआ, कोई घर बना हुआ, कोई जानवर की शेप दे रही है। ये देखो बिल्कुल क्या है, ऐसे ऐसे ढेर लगा हुआ बादलों का। ऐसा लगता है बिल्कुल ये रुई की तरह लग रही है कि ऊपर से कोई छलांग लगाएगा पर वो नीचे चला जाएगा, दोबारा कभी उठ भी नहीं पाएगा, बचेगा तो नहीं। ऊपर से देख के ऐसा लगता है नीचे कुछ है ही नहीं। अभी ये देखो, ये कैसी शेप बनी हुई है। अभी आके दिखाता हूँ आपको। ये नीचे पहाड़ी नज़र आ रही है, ग्लेशियर। पहाड़ों के बादल बैठे हुए हैं, साथ साथ में बर्फ़ भी नज़र आ रही है। ये बिल्कुल ग्लेशियर के ऊपर से गुजर रहे हैं। कुछ ही मिनट में हम लेकर ये लैंड करेंगे। ये देखो,
इंजन में सीट बेल्ट बांधने के लिए बोल दिया गया है। फ्लाइट लैंड होने के लिए तैयार है। कैसा लगा आपको मेरा ये हवाई सफ़र? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बस अभी लैंड हो रहे हैं, हम नीचे की ओर जा रहा है पूरा प्लेन।